نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا اے نبی بے شک ہم نے آپ کو بھیجا ہے گواہ بنا کے اور بشارت دینے والا بنا کے اور ڈرانے والا بنا کے وداعیا للہ باذنہ وسراجا منیرا اور اللہ کی طرف بلانے والا بنا کے اور روشن چراغ بنا کے وبشر المؤمنین بشارت دیجئے خوشخبری سنا دیں ایمان والوں کو بِأَنَّ لَهُم مِّن اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا کہ اللہ کی طرف سے ان کے لیے بہت بڑا فضل ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت بیان فرمائی ہے قرآن کریم میں. آج ہم اسی ذات کی سیرت پڑھنے کے لیے جمع ہوئے ہیں اور یہ میری اتنی بڑی خوش قسمتی اور آپ لوگوں کی بھی بہت بڑی خوش قسمتی سمجھیے اس کو کہ ہم اس ذات کی زندگی کو آج سیکھنے سمجھنے جا رہے ہیں جس ذات جیسا کوئی اس زمین پہ کبھی نہیں چلا اور نہ چلے گا اور اس آسمان نے اس جیسا کوئی نہیں دیکھا کبھی. اس ذات کے بارے میں ہم جاننے جا رہے ہیں جس ذات کو اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں میں سے چن لیا اور اپنا حبیب بنایا اپنا محبوب بنایا. سیرت کس چیز کو کہتے ہیں پہلے تو یہ دیکھتے ہیں سیرت کا معنی کیا ہوتا ہے. کسی کے حالات زندگی کسی کی صفات اس کی خصوصیات. ایک ہوتی ہے نا حدیث. حدیث تو وہ ہے جو نبوت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قول آپ کا فعل آپ نے جو کوئی چیز دیکھی اس کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہیں فرمایا خاموشی اختیار کی وہ تو حدیث ہو گئی. ایک ہے سیرت یعنی جب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے اس وقت سے آپ کی زندگی کے آخری لمحے تک جو حالات زندگی ہیں اس کو سیرت کہا جاتا ہے. تو ہم سیرت کیوں پڑھ رہے ہیں آج آپ لوگ آئے ہیں اور جو لوگ یہاں پہ سن بھی رہے ہیں کیوں ہم سیرت رسول جاننا چاہتے ہیں. ویسے تو سیرت ایک لفظ ہے نا جو کسی کی بھی زندگی کے لیے بایوگرافی کے لیے بولا جا سکتا ہے لیکن چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اتنا زیادہ بولا گیا کہ اب سیرت لفظ آتے ہی ذہن میں کیا آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت. تو سیرت آپ لوگ کیوں جاننے کے لیے آئے ہیں آج تاکہ آپ فالو کریں ان کو اس لیے اور آپ بھی ویسے یعنی فالو ہی ہوا قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ. جی بالکل بالکل جب آپ کسی کو چاہتے ہیں تو آپ کوشش کرتے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ وہ کیا پسند کرتے تھے اور آپ اسی طرح ان کو فالو کریں. بالکل جب تک آپ جس کو چاہتے ہیں بالکل آپ اس کو جاننا ضرور چاہیں. بالکل صحیح بالکل کوئی کام ایسا نہیں کریں گے جو مطلب اس کی مرضی کے خلاف ہو. الحمدللہ بالکل آپ سب کی بات صحیح ہے ان کی بھی بات صحیح ہے کہ جب آپ کسی کو چاہتے ہیں. میں آپ کو اپنا ایکسپیرئنس سب سے پہلے بتاتی ہوں کہ ابھی آپ لوگ بھی آپ لوگوں میں سے پہلے کسی نے سیرت پڑھی بھی ہے خود سے پڑھی بھی ہے. اچھا کبھی ویسے ایز اس کلاس میں نہیں پڑھی. اچھا آپ ٹھیک ہے. اچھا یہ دیکھیں ایک بات یاد رکھیں کہ ایک جن لوگوں نے نہیں پڑھی بھی میں ان سب کو بتا رہی ہوں جب آپ نے نہیں پڑھی ہوتی نا سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو ہوتا کیا ہے کہ آپ کسی سے محبت کرتے تو ہیں لیکن وہ محبت وہ ہے جو ایز اے مسلم ہم کرتے ہیں کیونکہ ہم جب پیدا ہوئے تب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سن رہے ہیں عزت کے ساتھ ان کا نام لیا جا رہا ہے ان سے محبت کی باتیں سن رہے ہیں ادھر ادھر سے واقعات سن رہے ہیں کچھ نہ کچھ ہم نے سنا ہوتا ہے تو وہ ایک تقلیدی محبت جس کو کہہ سکتے ہیں کہ بس ایسی مطلب اندھا دھند محبت ہے. میں آپ کو اپنا بتاتی ہوں محبت تو تھی پہلے بھی لیکن جب میں نے سیرت پڑھی تو جو مجھے محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس وقت ہوئی میں اس کو بیان نہیں کر سکتی.
मैं उसको बयान नहीं कर सकती, मेरा दिल चाहता था कि वो वक्त आ जाए और मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी में चली जाऊँ। ठीक है, पहले भी हम बातें करते हैं, लेकिन उस तरह के जज्बात नहीं थे, यकीन करें, जो सीरत पढ़ के हुए कि वो वाकई दिल से निकली कि हाँ ये ज़ात इस काबिल है कि इससे मोहब्बत की जाए। पहले क्या था, क्योंकि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह है, इसलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह है तो इसलिए मोहब्बत है, क्योंकि हम उन पर ईमान लेकर आए तो मोहब्बत होनी चाहिए, ईमान का हिस्सा है। लेकिन बाद में जो समझ के मोहब्बत हुई ना, वो बहुत मुख्तलिफ थी पहले से। इसलिए आज मैं आपको ये बात बयान कर रही हूँ कि आज जो आपकी मोहब्बत का लेवल है, ये क्लास इसलिए है ताकि आपकी मोहब्बत डेवलप हो उनके लिए। एक इन्होंने कहा कि जो मोहब्बत है इस वजह से हम उनको जानना चाहते हैं, एक वो है कि हम जान इसलिए रहे कि हमें मोहब्बत हो जाए, क्योंकि अभी जो मोहब्बत है ना वो वाकई वो मोहब्बत नहीं है जैसे होनी चाहिए। और फिर जब आप जान जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, तो फिर वो मोहब्बत होगी कि उसके बाद इंसान का दिल चाहता है कि आप फॉलो करें, फॉलोइंग उसके बाद आती है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तीन बातें जिस किसी में होंगी वो ईमान की मिठास पालेगा, ईमान का मज़ा पालेगा, और उनमें एक क्या है, अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके नज़दीक तमाम जहान से ज़्यादा महबूब हो जाए, और जिस किसी से वो मोहब्बत करे तो सिर्फ अल्लाह के लिए करे, और कुफर में वापस जाना उसको इतना बुरा लगे जैसे आग में डाले जाना। ये तीन चीज़ें जिसमें होंगी ना उसको ईमान की मिठास मिल गई। और आपको मालूम है कि क़यामत की निशानियों में से एक ये भी निशानी है कि लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को छोड़ के और सीरतें इख्तियार कर लेंगे। आज आप देखें लाइब्रेरियां भरी हुई हैं, हमारे बच्चे भी बायोग्राफीज पढ़ते हैं, बड़े बड़े लोगों की पढ़ते हैं, हाँ, लेकिन एक बड़ा आदमी जिससे बढ़ के कोई भी नहीं इस जहान में, उनकी बायोग्राफी कितने लोगों को दिलचस्पी होती है कि वो पढ़ें और जानें उसके बारे में। तो वाकई ये क़यामत की निशानी आज है, और हम सीरत इसलिए पढ़ें कि जितनी आज सीरत को पढ़ने की ज़रूरत है शायद किसी और दौर में नहीं रही। पहले लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मोहब्बत करते थे ना, भले बाप दादा से जानते हुए आ रहे थे, लेकिन एक मोहब्बत थी जो पक्की थी। आज वो वक्त आ गया है कि लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे उंगलियां उठा रहे हैं, और आज जब आप सीरत पढ़ेंगे तो तब आपके सारे जो शकूक व शुभात हैं दूर हो जाएंगे, आप जवाब देने के काबिल होंगे, आप दिफा करने के काबिल होंगे उस ज़ात का। अगरचे वो तो सूरज हैं, सूरज को देख के कोई आंखें बंद कर ले तो उसका अपना कसूर है, सूरज निकला हुआ है, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं कि देखो सूरज निकला हुआ है, सबको नज़र आता है। लेकिन जिन लोगों ने आज अंधे हुए हुए हैं और आंखें बंद की हुई हैं, तो हम उनको बताएं, हम उनको दिखाएं और हम दिफा करें उस ज़ात का। लेकिन अगर हमें ख़ुद उनके बारे में मालूमात नहीं होंगी तो हम क्या दिफा करेंगे, हमारी खुद ही तकलीदी मोहब्बत है। तो इसलिए सीरत का जानना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरे ये कि ये जो क्लास है ये दूसरी क्लासेस की तरह नहीं है, ये क्लास वो है जिसके बहुत आदाब है। यहाँ पे आपने वो स्लाइड लगाई, वो पहली वाली लगाई, इंट्रोडक्शन वाली, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है ना, उनका जिक्र जहां पे भी आएगा, एक तो उस मजलिस में दरूद पढ़ा जाएगा, हर एक पे लाजिम है कि उसके होंठ हिलने चाहिए। और इस क्लास में हम ये भी सीखेंगे कि जब हम बार बार इसकी प्रैक्टिस करेंगे हर दफ़ा इंशाअल्लाह ताला, तो जहाँ कहीं हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनेंगे खुद ब खुद हमारे होंठ हिलेंगे, फिर हमें कोई ज़्यादा तरद्दुद की ज़रूरत नहीं होगी। तो सब के होंठ हिलने चाहिए, कोई खामोश ना बैठे जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए, तो बोलें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें बुखल ना करें, ठीक है। वो बखील है जो आपका नाम सुने, हाँ नहीं, मैंने आपको एक और भी भेजी, आपको जो ईमेल भेजी है वो देखें, उसमें सबसे पहली वाली। तो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कुरान करीम में सूरह हुजरात में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ाउ अस्वातकुम फ़ौक़ सौति नबी, ए ईमान वालों अपनी आवाज़ों को नबी की आवाज़ से बुलंद मत करो,
वला तजहरु लहु बिल कौलि कजहरि बादिकुम लिबाद अंतह बता आमालुकुम। ये बहुत ख़तरनाक बात है, अपनी आवाज़ों को उनकी आवाज़ से ऊपर ना करो, ये ना हो कि तुम्हारे आमाल ज़ाया हो जाए। तो आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद नहीं है, लेकिन जो उनकी सीरत की मजलिस है, हदीस की मजलिस है, उसमें अगर आवाज़ें ऊंची होने लगें और हम एक दूसरे से मजाक कर रहे हैं, और क्लासेस में जब हमने ग्रामर पढ़ी बहुत लाइट सा माहौल इस तरह रहा, क्योंकि वो एक डिफरेंट सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट बहुत अलग है, इसके आदाब हैं। इस मजलिस को फरिश्ते घेर लेते हैं, इसमें अल्लाह के प्यारे नबी का जिक्र हो रहा है, तो उस जिक्र की मजलिस में हमें आदाब का ख्याल रखना है। अपने फ़ोन्स की बेल्स ऑफ कर दें, इस वक्त जब आप यहाँ पे हैं तो सिर्फ यहाँ पे मौजूद रहें, कहीं और नहीं, ना एक दूसरे से बात करें, ना एक दूसरे से मजाक करें। आपको ऐसे फील होगा कि हम उस दौर में पहुँच गए हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिसों का और आपकी ज़िंदगी का, जैसे हमारे सामने एक फ़िल्म चल रही है आँखों की, वो होना चाहिए। इसकी इसके लिए हमें पूरी कॉन्सेंट्रेशन चाहिए होगी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ये ना हो कि तुम्हारे आमाल ज़ाया हो जाए, वह अंतुम ला तशुरून, और तुम्हें पता भी ना चले। तो अल्लाह ना करे कि किसी के साथ भी ऐसा हो, हम में से कोई भी नहीं ये चाहेगा कि कभी ऐसा कोई काम हो कि हमारे आमाल ज़ाया हो जाए। तो एक तो इस चीज़ का हमें बहुत ख्याल रखना है। आपके पास तजल्लियात नबूवत किताब है, जो ये आपके पास होनी चाहिए किताब, सफ़ी और रहमान मुबारकपुरी की है, अल्लाह ताला इनको जन्नत में जगह अता फरमाए, अब ये दुनिया से जा चुके हैं, मगर इनकी किताब है रहीकुल मख्तूम, ठीक है, द सील्ड नेक्टर इंग्लिश में है वो बुक, वो इनकी किताब है। उसी किताब को इन्होंने सिंपलर फॉर्म में, या उसको कह सकते हैं कि उसका खुलासा तो नहीं मगर थोड़ा समरी करके, ये तजल्लियात नबूवत किताब इन्होंने लिखी, और बहुत सारी जगहों में ये स्कूलों में कॉलेजों में पढ़ाई जाती है, सुभान अल्लाह। इसी का इंग्लिश वर्जन जो है वो है स्प्लिट मून, तो इसलिए ये इंतहाई ऑथेंटिक किताब है, इसलिए इसकी सिलेक्शन की गई है, क्योंकि जो किताब ऑथेंटिक हो, इसमें भी सीरत में भी ना बहुत सारी ऐसी रिवायात लोगों ने शामिल कर दी जो सही नहीं थी, या मुबालगा आरई इतनी ज़्यादा कर दी, तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें जो बातें हैं वो ऑथेंटिक हैं। तो एक तो ये किताब है, इसके साथ आप एक नोटबुक लेकर आया करेंगे, आपके पास पेन पेंसिल होगा, जब हम किताब से पढ़ेंगे आपकी नज़रें किताब पे होनी चाहिए, जो बात समझना आए वो मुझसे पूछें, आखिर में पूछें, जब हम रवां बात कर रहे होंगे आप लिख लें अपने क्वेश्चंस, आखिर में आप एक दूसरे से मत पूछिए, मुझसे पूछें। और आप लोग हर क्लास के बाद नेक्स्ट क्लास में जब आएंगे तो जो आपने पढ़ा था पिछली क्लास में उसमें से तीन बातें अपने सबक की लिख के लेकर आएंगे। बहुत लंबी लंबी कहानियाँ नहीं चाहिए, बस पॉइंट्स में, नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री, कि जो हमने पढ़ा क्या सीखा इसमें से, क्योंकि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से कुछ सीखा ही नहीं तो क्यों पढ़ रहे हैं फिर। जो नफ़ामंद इल्म नहीं होता वो बेकार है, ठीक है ना, एक बेनिफिशियल इल्म होना चाहिए ना। हम यहाँ पे आए, आपने अपना वक्त लगाया, इस इल्म से आपने क्या फ़ायदा उठाया, क्या सबक आपको मिला, आपने क्या इसमें से लिया जो हम पढ़ रहे हैं। तो इसलिए इस बात को लिख लें, जब अगर मैं नहीं भी कहूं तो आप लोगों ने तीन पॉइंट्स लिखने हैं अपने लिए, ये आपका हमेशा का होमवर्क होगा। उसके अलावा अगर कोई होमवर्क होगा तो मैं आपको इंशाल्लाह ताला बता दूंगी। सबसे पहले किताब शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बता देना चाहती हूं कि क्या हालात थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले। देखिए सब ये बात तो जानते हैं मुख्तसरन ब्रीफली, अगर हम उसमें बहुत ज़्यादा जाएंगे तो बहुत वक्त लगेगा, लेकिन मुख्तसरन मैं ये बताना चाहती हूँ कि आप सबको मालूम है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम बीबी हाजरा को और अपने छोटे बेबी इस्माइल को यहाँ पे मक्का में छोड़ के चले गए थे अल्लाह ताला के हुक्म पे, ठीक है, और यहाँ पे उनको थोड़ी सी खजूरें दे गए थे, थोड़ा सा पानी दे गए थे, यहाँ पे कोई खाना काबा नहीं था, कोई बिल्डिंग नहीं थी, कोई चीज़ नहीं थी, एक टीला सा था जो काबा की जगह थी, वहाँ पे बिठा गए थे। बीबी हाजरा का वाक्य आप जानते हैं, बल्कि वो दिन सुभान अल्लाह इतने वो प्यारे दिन शुरू होने वाले हैं और हम सीरत शुरू कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो बीबी हाजरा जब वहाँ पे थी तो आपको मालूम है कि उस वक़्त जब खाना पीना ख़त्म हो गया था तो कैसे उन्होंने दौड़ लगाई थी सफ़ा और मरवा के दरमियान, और फिर अल्लाह ताला ने जमज़म उनको अता फरमाया था। जब जमज़म अल्लाह ताला ने उनको दिया तो यहाँ पे जाहिर है इनका ठिकाना हो गया,
अब यहाँ से काफले गुजरते थे तो एक कबीला था, एक ट्राइब थी जिसका नाम था जुरहम, वो यमन के लोग थे, वो यहाँ से पहले भी गुजरते रहते थे, लेकिन आपको पता उस जमाने में तो लोग जिधर पानी देखते थे वहाँ पे सेटल डाउन हो जाते थे। तो उन्होंने देखा कि परिंदे हैं यहाँ पे घूम रहे, तो क्या बात है, कोई इसका मतलब यहाँ पे पानी वानी होगा। तो वो यहाँ से जब आए इस जगह पर तो उन्होंने देखा कि एक खातून है और एक बच्चा है, तो उन्होंने उनसे इजाज़त ली कि क्या हम यहाँ पे सेटल डाउन हो जाएं। बीबी हाजरा ने कहा कि हाँ ये पानी तो मेरा है, इस पे कब्ज़ा तो मेरा रहेगा। उन्होंने कहा आप चाहें तो हमें बेच दें, ये बेचें आप हमें मतलब। तो उन्होंने इसके ऊपर आमादगी ज़ाहिर की कि वो पानी को इनको सेल किया करेंगी, और उससे देखो अल्लाह ताला ने उनके लिए यहाँ पे रहने का इंतज़ाम कर दिया, माश का भी इंतज़ाम कर दिया। सुभान अल्लाह, कि शोहर तो ऐसे छोड़ के गए थे बेयारो मददगार, लेकिन जिसका अल्लाह मददगार हो वो फिर उसको तो कोई कमी नहीं रहती। तो वो यहाँ पे फिर सेटल हो गए। इस तरह बीबी हाजरा की देखे तन्हाई भी दूर हो गई, पहले तो कोई इंसान ही नहीं नज़र आ रहे थे, तन्हाई भी दूर हो गई, और फिर एक कुछ लोग भी हैं जिनके साथ आपको यानी जरिया माश भी बन गया। जब ये लोग यहाँ पे सेटल हुए तो उसके बाद इस्माइल अलैहिस्सलाम जब बड़े हुए, आपको मालूम है 4 दफ़ा तारीख की किताबों में आता है इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने विज़िट किया, इसके अलावा अगर किया हो तो कोई इसका सबूत ऐसा नहीं मिलता, लेकिन 4 टाइम्स विज़िट का जिक्र आता है। कोई बताएगा कि कोई आपको पता है कि किस किस दफ़ा विज़िट करने आए? शादी हो चुकी थी तो पहले जब ज़िबा करने के लिए आए, फिर और राइट, फिर एक बार और जब उन्होंने आए शादी के बाद सही ये थर्ड टाइम हो गया ना, वो जो पहली थी ना वो भी वो थी चौखट बदल दे। हाँ अच्छा, एक आप बहुत इम्पोर्टेंट तो भूल ही गए, जब काबा की तामीर के लिए सूरह बकरा में नहीं पढ़ा कि दोनों ने मिलके तामीर किया काबा को और उसकी बुनियादें उठाई थी। तो देखें एक दफ़ा तो जब ज़िबा करने के लिए आए थे, दूसरी दफ़ा जब काबा की तामीर के लिए आए, तीसरी दफ़ा इस्माइल अलैहिस्सलाम की शादी हो चुकी थी तो फिर उन्होंने आके जब पूछा था तो कि क्या हालात चल रहे हैं, उस दफ़ा ये जो 2 लास्ट टाइम्स है ना इसमें इस्माइल अलैहिस्सलाम घर पर नहीं थे, तो उस वक़्त पूछा कि कैसे हालात चल रहे हैं, तो उन्होंने बड़ी शिकायत की बेगम ने, तो उन्होंने कहा कि आएं जब थर्ड टाइम है, जब आएंगे तो उनसे कहिएगा कि अपनी चौखट बदल लें। तो मतलब था कि बीबी अब ये कबीला जुरहम में उन्होंने शादी की थी, अब फिर उसके बाद उन्होंने वहाँ के एक सरदार, ये चौखट बदल ली कि मुदाद एक सरदार था उसकी बेटी से इन्होंने शादी की, और ये जब चौथी दफ़ा आए तो तब उन्होंने पूछा उनसे कि कैसा चल रहा है, तो उन्होंने बहुत अच्छा कहा, उन्होंने कहा बहुत अच्छा है, आप उनको कहें कि ये चौखट बरकरार रखें। ठीक है, तो ये 4 दफ़ा का तारीख में जिक्र मिलता है। अब इस्माइल अलैहिस्सलाम की इन वाली बीवी से की हाँ वहाँ पे और कोई था ही नहीं, कौन था, वही थे ना। तो तो ये चौथी दफ़ा उन्होंने उनके साथ जब शादी की तो इन खातून से मुदाद की बेटी जो थी इनसे इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 12 बेटे अता फरमाए। अब ये जो 12 बेटे थे ये 12 ट्राइब्स बन गए बड़े बड़े, लेकिन अब ये मैं आपको बिल्कुल ब्रीफली बता रही हूँ, अगर किसी को बहुत डिटेल में चाहिए तो रहीकुल मखतूम से वो पढ़ सकते हैं। इनमें से जो 10 बेटे थे ना उनके हालात तो कुछ पता नहीं है क्योंकि वो माइग्रेट कर गए, कहीं कहीं दूर जगहों पे निकल गए। सिर्फ 2 बेटे जो थे उनके हालात तारीख में फिर भी बताए जाते हैं, एक का नाम नाबित और एक का नाम किदार था, काफ से, काफ या दाल अलिफ रा। नाबित की भी औलाद बाद में रूमी यहाँ पे आए और इनको तितर बितर कर दिया, वो भी ख़त्म हो गए, लेकिन किदार बिन इस्माइल जो थे इनकी नस्ल जो थी वो मक्का में फैली, यहाँ तक कि अदनान और फिर उनके बेटे माद का ज़माना आया। अभी मैं इंशाल्लाह ताला आपको ये फैमिली ट्री 1 निकालें, जो लोग स्लाइड देख रहे हैं वो भी जो फैमिली ट्री नंबर 1 है वो निकालें। अदनान जो थे ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला नसब में 21वीं 21st जनरेशन में आते हैं। अब क्या हुआ कि चूंकि
इस्माईल अलैहिस्सलाम के, वो कहते हैं ना कि हर एक के अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ नहीं होती, तो इनके बेटों में कोई ऐसी ख़ास लीडरशिप क्वालिटीज़ नहीं थी, 10 तो वैसे ही कहीं ना कहीं इधर उधर चले गए, ये 2 रह गए थे, इनमें से भी कोई ख़ास इनमें लीडरशिप क्वालिटीज़ नहीं थी। ठीक है, इनकी बड़ी इज्जत थी, बड़ा इकराम था, लेकिन जो लीडरशिप थी ना वो जुरहम कबीले के पास आ गई, ये जो कबीला आया था ना यहाँ पे, इनके पास आ गई। और ये इस्माईल अलैहिस्सलाम का ससुराली कबीला जो है, 2100 ईयर्स तक इन्होंने हुकूमत की यहाँ पे, और जमजम भी इन्हीं के हाथ में हो गया सब कुछ। फिर ऐसा शुरू हो गया कि इनके हालात बहुत बिगड़ना शुरू हो गए, और जब हालात बिगड़ते हैं तो इंसान को किसी का लिहाज नहीं रहता। उस वक़्त भी हज करने लोग आते थे, तो ये हाजियों के साथ इन्होंने बड़ी बदसलूकी करना शुरू कर दी, उनके साथ भी जातियाँ शुरू कर दी। तो अल्लाह ताला ने देखो, फिर जब इंसान जुल्म पे आता ना, तो अल्लाह ताला भी उनको हटा के और लोग ले आते। तो 150 AD, बोर्ड है ना यहाँ पर, पेन अगर आप एक लाइन से बना लें इस तरह से कि यहाँ पे इस्माईल अलैहिस्सलाम है, छोटा तो नहीं है मैंने लिखा इस्माईल, ये इनका जमाना शुरू हुआ 2100 ईयर्स तक जुरहम ट्राइब ने मक्का पे हुकूमत की है। ठीक है, अब एक वक्त आया जब ये लोग बहुत, यानी इन्होंने ज्यादतियां शुरू की, तो 150 AD ईस्वी में यहां पे एक और लोग आए, उस ट्राइब का नाम था बनू खुजाआ, बनू खुजाआ, खे जे अलिफ आइन था, और उन्होंने आके यहाँ पे कब्जा कर लिया मक्का पर, क्योंकि ये लोग वीक हो चुके थे। बीच में काफी चीजें हुई लेकिन आपको मैं बहुत ब्रीफ बता रही हूँ। अच्छा, ये जो जुरहम कबीला था ये चला गया, अब ये इसको हम यहां से अगर लें तो 300 ईयर्स तक ये बनू खुजाआ बनू खुजा की हुकूमत रही 300 ईयर्स। यही बनू खुजा हैं, इनके अंदर एक नाम लिख लीजिएगा, उरवा बिन लुवई, मैं आपको बाद में बताऊंगी कि वो कौन था। इनके अंदर एक आदमी था, उसका नाम था उरवा, अमर बिन लुवई था, अमर बिन लुवई, अमर बिन लुवई इनका एक आदमी था। बस सिर्फ अभी इतनी बात को याद रखिएगा। अच्छा, 300 साल इन्होंने यहाँ पे हुकूमत की, और इतनी देर में जब बनू खुजा यहाँ पे थे, उस वक्त जुरहम का क्या बना, जुरहम कबीला वापस यमन चला गया, क्योंकि इन्होंने उनको मार वार दिया, इतना किया, जंग हुई, तो वो वापस यमन चले गए। जब वो यमन जाने लगे तो एक बात याद रखें, उन्होंने क्या किया, इस जमजम को बंद कर दिया, देर वॉज नो मोर जमजम, और इसके अंदर ही हिजरे असवर डाल दिया और इसको दफन कर दिया, यानी बंद कर दिया, किसी को पता ही नहीं था जमजम कहाँ है, और हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स जमजम का कोई नामो निशान नहीं था। तो वो जाते हुए, जैसे होता है कि जब कोई दुश्मनी होती है तो लोग क्या करते हैं कि जो चीज़ें, जो नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं वो भी दूसरों के ऐसे कर देते हैं कि उनको भी तेल के कुओं को आग लगा देते हैं, इस तरह कर देते हैं ताकि दूसरे फायदा ना उठा सके। तो उन्होंने एक बहुत बड़ा जुल्म ये किया कि जाते वक्त उसको बंद कर दिया, उसका नामो निशान मिटा दिया। अब ये बनू खुजा यहाँ पे हुकूमत कर रहे हैं। अब इस वक्त कुरैश कहाँ पे थे, अब देखें इसमें तो कोई बनू इस्माइल की तो कोई औलाद इसमें नहीं है, बनू खुजा तो अरब का एक ट्राइब था। उस वक्त कुरैश की चंद एक ब्रांचेस थी जो मक्का के इर्द गिर्द रहते थे, बस वो लोग, और उनका कोई हाथ नहीं था मक्का की हुकूमत में, अभी वो आउट ऑफ द पिक्चर है। अच्छा, अब इनमें कुरैश में एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम था कुसई, उसका नाम क्या था, कुसई, कौफ कौफ सौद और या छोटी है जो हम कहते हैं, कुसई
यहाँ पे आप समझ लें कुसई पैदा हुए। अच्छा कुसई जब पैदा हुए तो कुरैश में से थे, जब ये छोटे थे इनके वालिद फौत हो गए और इनकी माँ ने जब दूसरी शादी की तो जिस बंदे के साथ शादी की वो शाम में था। शाम उस वक्त ये जो अब का सीरिया वो नहीं है, शाम उस वक्त था सीरिया, पैलेस्टाइन, जॉर्डन, ये सब शाम का इलाका कहलाता था। तो ये वहाँ पे ले गई अपने बच्चे को सेकंड हस्बैंड के पास, ठीक है, वहाँ पे जाके रहने लगी। अब ये कुसई जो थे जब बड़े हुए इनकी तरबियत यहाँ पे हो रही थी और इनके अंदर इतनी अल्लाह ताला ने लीडरशिप क्वालिटीज दी थी, इतने ये जहीन थे और इतनी अच्छी इनकी वहाँ पे तरबियत हुई। जब ये जवान हुए तो उस वक्त इनको ये पता चला कि भाई मैं तो मक्का का रहने वाला हूँ और वहाँ की कुरैश का मैं उसमें बिलोंग करता हूँ, तो ये वापस आए और इन्होंने आके ये जो ट्राइब है बनु खुज़ा, इसका एक सरदार था हुलई, जैसे जलील लिखते हैं इस तरह हुलई एक सरदार था, इसकी बेटी के साथ शादी हुई। अब क्या हो गया, अब देखें ये अल्लाह ताला ने जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में भेजना है तो उससे पहले क्या क्या इंतजाम हो रहे हैं। मक्का की जो सरदारी जिन लोगों के पास है, उनका ये जो बड़ा सरदार था जिसके पास मक्का की तवल्लियत थी, वो इंचार्ज था वहां का, उसकी बेटी के साथ कुसई की शादी हो रही है। यहां तक बात सबको आ गई। इस्माइल अलैहिस्सलाम से हमने बात शुरू की थी, इस्माइल अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, उनमें से कोई बेटा इतना काबिल नहीं हुआ कि मक्का की लीडरी उसके हाथ में जाए। जुरहम कबीले ने टेक ओवर किया, 2100 ईयर्स तक वो यहाँ पे हुकूमत करते रहे। 150 एडी में बनु खुज़ा आ गए और उन्होंने 300 साल तक हुकूमत की। अच्छा अब क्या था, जब इसकी बेटी से हुलैल की बेटी से कुसई ने शादी कर ली तो उसके बाद हुलैल का इंतकाल हो गया, वो फौत हो गया। और कहा जाता है कि उसने दुनिया से जाने से पहले कहा था कि ये मेरी बेटी जो है मेरे बाद ये मेरी जानशीन होगी, इसको ये सब मिलेगा। ये भी कहा जाता है कि वो ये चाहता था कि कुसई जो मेरा दामाद है ये यहाँ की जो लीडरशिप जो मक्का की है उसके हाथ में हो। तो एनी हाउ ये सब वो चाहता था और वो था। तो खैर जब वो फौत हो गया तो कुरैश के ट्राइब्स अभी कहाँ हैं, मक्का के इर्द गिर्द हैं, वो नहीं अभी मक्का में रह रहे। उनकी और इन बनु खुज़ा की जंग हुई क्योंकि कुरैश चाहते थे, उनके दिल में क्या था कुसई के कि हम हैं जो ओरिजिनली बनी इस्माइल में से हैं, तो ये कहाँ से आ गए कि ये जो है ये आके यहाँ पे हुकूमत कर रहे हैं, तो हम डिज़र्व करते हैं। अब जब उनकी आपस में जंग हुई तो इसमें कुरैश जीत गए और जाहिर है कुसई जो थे वो लीडर बन गए। अब 440 एडी में कुसई जो हैं वो उनको मक्का की क़यादत मिल गई, मक्का के वो लीडर थे और मक्का में उन्होंने ऐसा इंतज़ाम किया कि जो उनके ट्राइब्स थे ना कुरैश के मक्का के इर्द गिर्द, उन सब को ला के यहाँ पे बसा दिया मक्का में। जैसे आज भी देखें एक मुल्क ऐसा है ना दुनिया में जो पूरी दुनिया से अपने लोगों को ला के और अपने पास बसाता है कि आ जाओ यहाँ पे, ठीक है, ताकि उनके। तो अब उन्होंने कहा अपने पैर भी जमाने थे और कुरैश के हाथ में अब भी आ गई, तो उन्होंने जो सारे छोटे छोटे ट्राइब्स में बटे हुए थे या कुरैश सारे इधर उधर बिखरे हुए थे उन सब को ला के मक्का में आबाद कर दिया। और इन कुसई ने बहुत बड़े बड़े काम किए। अच्छा यहाँ पे मक्का में जो बड़ा सादत का काम होता था वो ये होता था हाजियों को पानी पिलाने का, खाना खिलाने का, फिर ये सब किसको बहुत बड़ी एक रिस्पेक्टेबल चीज़ समझा जाता था जो ये कुसई ने शुरू किया। कुसई ने ऐसा किया कि लोगों से अपने ट्राइब वालों से कुरैश से ये चंदा इकट्ठा करते थे, जो भी यानी उस वक्त का डोनेशन कह लें, टैक्स कह लें, जो भी कह लें, वो इकट्ठे किए और उससे जब वो हाजी आते थे तो बड़े बड़े हौज होते थे, उसमें पानी डाला जाता था, किशमिश डालते थे, खजूर डालते थे और हाजियों को पानी पिलाते थे और उससे खाना तैयार करते थे और हाजियों को खाना खिलाया करते थे। ये नवा काम था।
तो अब हम यहाँ पे और भी इंशाल्लाह ताला जब किताब देखेंगे तो और भी हमें पता चलेगा कि क्या इन्होंने और काम किए कुसई ने। मगर आप ये जहन में रखिएगा कि कुसई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग्रैंड ग्रैंड फादर्स में से एक थे और उनका ये काम था कि उन्होंने कुरैश को यहाँ पे ला के सबसे बड़ा उन्होंने ये काम किया था, मक्का में बसाया था, अदरवाइज वो तो कहीं से कहीं पहुँच गए हुए थे ना। तो अच्छा, अब इस वक्त जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा नहीं हुए थे तो उस वक्त क्या हालात थे मक्का में? लेकिन जैसे मैंने आपको बताया बनू खुजा में ये आदमी कौन था, अमर बिन लुआई। अमर बिन लुआई एक बहुत इंपॉर्टेंट नेम है जो आपको याद रखना है, इसलिए क्योंकि इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद ये 2000 इयर्स तक तो ये थे ना जुर्हम कबीला, कोई यहाँ पे शिर्क नहीं था, कोई बुत परस्ती नहीं थी, सब तौहीद पे थे, दीने इब्राहिमी पे थे, बड़ा अच्छा सब चल रहा था। लेकिन ये जो बनू खुजा आया ना, इसका ये एक आदमी था अमर बिन लुआई, ये बहुत रिस्पेक्टेबल था और इसकी लोग बहुत बात सुनते थे, बहुत मालदार भी था। ये एक दफ़ा गया सीरिया की तरफ और वहाँ जाके इसने देखा कि लोग बुतों की पूजा कर रहे हैं, तो इसने उनसे पूछा कि भाई ये क्या है, क्यों इनकी पूजा कर रहे हैं? तो उन्होंने कहा भाई एक खुदा तो है ही, वो तो है, लेकिन ये हम छोटे छोटों को भी पूजते हैं ताकि इनको खुश करेंगे तो ये हमारी सिफारिश करेंगे और हमारा खुदा खुश हो जाएगा। तो उसने कहा अच्छा ये बात है, तो मुझे भी एक दे दो बुत, मैं भी ले जाऊँ। वो वहाँ से एक बुत, जो पहला बुत लेकर आया था उसका नाम था हुबल, हुबल हे हे जो वो वाली होती ना, नहीं हे हाँ नहीं है, ये हुबल, टेलीस्कोप बनाइए। अच्छा जी, हुबल जो बुत था ना वो लेकर आया और उसने लाके यहाँ पे काबा में रख दिया। अमर बिन लुआई उसने लाके यहाँ पे ये बुत रखा और उसने मक्का वालों को जमा किया और उनको कहा कि देखो अब से तुमने ना इसकी इबादत करनी है। तो मैंने जैसा आपको कहा कि वो लोग इसकी बात को टालते नहीं थे, ये इतना रिस्पेक्टेबल था, सब उसकी बात को हाँ करते थे। अब क्या हुआ, जब लोग आने लगे तो उन्होंने कहा कि फिर हमें भी बुत चाहिए भाई। हर जो कबीला हज से लोग आते थे यहाँ पे, ये बड़ा आज जैसे लोग हज के लिए जाते हैं ना, उस ज़माने में भी जगह जगह से लोग आते थे, तो जो चीज़ यहाँ पे होती थी वो हर जगह पॉपुलर हो जाती थी, यहाँ पे देख के गए। जब उन्होंने देखा यहाँ पे तो हुबल की पूजा हो रही है तो उन्होंने कहा हमें भी तो बुत चाहिए। तो उसने कहा ऐसा करो यहाँ से मट्टी और ये ले जाओ, इस मट्टी से जो बनाओगे ना वो ठीक होगा बुत। तो वो ले जाके अपने अपने बुत बनाने लगे। इस तरह हर तरफ बुत परस्ती फैल गई और हत्ता के जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह किया था तो 360 बुत थे इस काबा में, इतने बुत हो गए। तो ये पहला बंदा था जिसने बुत परस्ती यहाँ पे शुरू की। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले जैसे आपको पता है कि शिर्क में लोग डूबे हुए थे, बहुत कम ऐसे लोग थे जो कि बुत परस्ती नहीं करते थे, और बाज़ लोग यहूदी हो गए थे, बाज़ नसरानी हो गए थे। इन लोगों के अंदर शिर्क था, आपको पता है जहालत थी, बच्चों के बच्चियों को जिंदा दफन कर देते थे, शराब थी, जुआ था, सूद था, ये सब चीज़ें तो थीं, लेकिन इनमें खूबियाँ भी बहुत ज़्यादा थीं। अल्लाह ताला ने ऐसे ही नहीं अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये इस जगह को चुना। देखें पूरी दुनिया में, जैसे आज दुनिया में सुपर पावर्स, जिनको सो कॉल्ड सुपर पावर, अल्लाह के हाथ अल्लाह ही है सबसे बड़ी सुपर पावर, लेकिन दुनिया में ये टर्म्स इस्तेमाल होती हैं ना, तो उस ज़माने में रोम और फारस थे, रोमी थे जिनका दुनिया में कब्जा था और फारस थे, ईरानी थे। लेकिन ये सुभान अल्लाह जज़ीरा अरब ऐसा था जहाँ पर किसी का भी तसल्लुत नहीं था, कोई भी डोमिनेटिंग पावर नहीं थी, किसी का भी इस तरह से यानी असर नहीं था। यहाँ पर होता है जब दूसरी कौमें आती हैं तो उनका कोई ना कोई असर होता है, तो यहाँ पे किसी का असर व रसूख नहीं था। दूसरी, इनके अंदर बहुत बड़ी क्वालिटी ये थी कि ये बहुत जेनरस थे, बहुत सखी थे ये लोग। अब आप यही देख लें कि कुसई हैं तो वो अल्लाह के रास्ते में, यानी अल्लाह के रास्ते में कह लें या हाजियों को पिलाने के लिए खिलाने के लिए, ये इतना खर्च करते थे और ये लोगों के, इन लोगों में था ये चीज़ मेहमान नवाजी और आज तक भी है ये चीज़। अब हातिम ताई का नाम आपने सुना होगा, लेकिन बहुत कम लोगों को शायद पता है कि वो भी उसी ज़माने से था, इतना वो जनरस था। इसी तरह इन लोगों के अंदर वादा पूरा करने का
बहुत था कि अहद अपना पूरा करते थे जब वादा कर लेते थे, अमानतदारी थी, बहादुरी बहुत ज़्यादा थी, इतने बहादुर थे वो डरते नहीं थे किसी से। इसी तरह इनमें सादगी बहुत थी और ज़हीन इतने थे कि आप देख लेना खुतबा हज्जतुल विदा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे हैं तो लोगों ने उस खुतबे को सुना, सिर्फ एक दफ़ा बोला गया, सुना मेमोराइज्ड और जा जा के अपने अपने कबीलों में बता रहे, ऐसे वो लोग थे। इतनी जहानत थी उनके अंदर। तो इनके अंदर ये कुछ क्वालिटीज़ थी जो भी मौजूद थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अल्लाह ताला ने जब खल्क की तख्लीक फरमाई तो सबसे अच्छे ग्रोह में मुझे पैदा किया, उनमें भी दो ग्रोह में सबसे ज़्यादा जो अच्छा ग्रोह था उसके अंदर मुझे रखा, फिर कबाइल को जब चुना तो मुझे सबसे अच्छे कबीले के अंदर बनाया, फिर घरानों को जब चुना तो मुझे सबसे अच्छे घराने में बनाया, लिहाजा मैं अपनी ज़ात के एतबार से भी अच्छा हूँ और मेरे घराने के एतबार से भी अच्छा हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ात में भी और अपने घराने में भी दोनों में बहुत यानी आला मकाम वाले थे। अच्छा, कुसई की तरफ दोबारा आते हैं। कुसई के दो बेटे थे, एक का नाम था अब्दुद्दार और एक का नाम था अब्दे मनाफ। जो अब्दुद्दार थे ना वो इतने ज़्यादा यानी उनमें इतनी ज़्यादा क्वालिटीज़ नहीं थी, अब्दे मनाफ में बहुत क्वालिटीज़ थी। लेकिन जैसे होता है कि हमारे बच्चे होते हैं, एक ज़्यादा आगे बढ़ने वाला जीनियस होता है, ज़्यादा उसमें क्वालिटीज़ होती हैं, हम कहते हैं दूसरा पीछे ना रह जाए, इसको भी ज़रा कुछ दे के कॉम्पनसेट कर दूँ। तो जब वो मरने लगा कुसई तो उसने क्या किया, अब्दुद्दार जो था जो ज़रा पीछे था उसको सारी ये मुनासिब दे दिए कि तुम ये सब चीज़ें जो जैसे अब काबा की तवल्लियत है इसकी खिदमत करना है, हाजियों को पानी पिलाना, खाना खिलाना। फिर कुसई के पास झंडा भी वो होता था कि वो झंडा वो जिसको देता था जंग के लिए तो वो भी उसके पास ये भी थी, और इसी तरह काबा की चाबी उसके पास होती थी जिसके लिए चाहता था काबा को खोलता था। तो उसने ये सारी चीज़ें अब्दुद्दार को दे दी, अब्दे मनाफ को नहीं दी। लेकिन जब अब्दे मनाफ फौत हुए तो उनके जो बेटे थे उन्होंने लड़ाई की, जैसे होता है चचेरे भाइयों के साथ, और उन्होंने कहा कि हमें भी दो इसमें से मुनासिब। तो जब लड़ाई मतलब इससे पहले कि कोई जंग में बदलती, उन्होंने आपस में कहा कि ठीक है हम आपस में डिवाइड कर लेते हैं। इस तरह से अब्दुल मनाफ जो हैं उनकी औलाद में ये खाना खिलाना हाजियों को और पानी पिलाना ये आया। इसलिए आपको ये बात इंपॉर्टेंट बता रही हूँ कि ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फोर फादर्स में से हैं। सबसे पहले हाँ आप बुक निकालें, बुक मैंने आपको बताया इस तरह से हमने सेलेक्ट ये किया कि इसमें ऑथेंटिक बातें हैं और सिंपल है, लेकिन फिर भी जहाँ जहाँ पे कोई ना कोई बात आएगी मैं इंशाल्लाह ताला आपको बताती रहूँगी। सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक, पेज ये अभी यहाँ से पेज भी नहीं शुरू हुआ, जिस मेरी बुक में तो कोई पेज 22 इसमें 22 है। बीच बीच में इंशाल्लाह फिर मैं आपको और बातें बताती रहूँगी, इससे पहले के बातें टू मच आपके लिए हैवी हो जाए तो मैं आप लोगों को ये इस तरफ हम आते हैं फिर मैं आपको बताऊँगी कि किस जी मेरी बुक में है ये 22 नंबर। आप लोग मुकदमा के बाद है सबसे शुरू में, नहीं नहीं उससे भी पहले ये है ना हुलिया मुबारक। इमाम इबन हज़म रहमतुल्लाह अलैह ने यह हुलिया, ये कुर्तुबा के एक बहुत बड़े मुहद्दिस थे, इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक बयान किया। और उसके बाद ये तो इन्होंने बाद वाले लोगों ने बयान किया, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी हज़रत हसान ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हुलिया मुबारक बयान किया। हुलिया मुबारक इमाम इबन हज़म रहमतुल्लाह अलैह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना बहुत लांबे थे, लांबे मतलब क्या टॉल, ना बहुत पस्ता कद यानी छोटे कद के, बल्कि आपका कद मुबारक दरमियाना था। रंग के एतबार से आप ना बिल्कुल सफ़ेद थे ना गंदम गु, यानी ना बिल्कुल ऐसे सफ़ेद बिल्कुल रंग था और ना ही डार्क थे, बल्कि रंग सफ़ेदी के साथ सुर्खी लिए हुए था। चेहरा मुबारक चौदहवीं रात के चाँद की तरह रोशन चमकदार, सर के बाल ना बिल्कुल सीधे ना बिल्कुल पेचदार, बल्कि हल्की सी पेचीदगी के साथ घुंघरियाले थे। आज़ा के जोड़ों की हड्डियां मोटी और पुरगोश्त थी, हड्डियां जो थी वो मोटी थी और पुरगोश्त। पलके स्याह सुरमगी, जैसे सुरमा लगाया होता है।
आंखों की सफेदी में बारीक सुर्ख डोरे, जैसे आपकी ये वाइट एरिया ना आंखों का, इसमें सुर्ख डोरे थे, जैसे आप देखते हैं कई लोगों के होते हैं सुर्ख डोरे। दंदान मुबारक खूबसूरत चमकदार, दहन, दहन कहते हैं मुंह को, मुंह एतदाल के साथ फराख, यानी खुला हुआ, एतदाल के साथ बहुत ज्यादा फैला हुआ, यानी तंग ना था। नाक खूबसूरत, रफ्तार तेज थी, चलते थे तो मालूम होता था कि अब ढलवान ढलवान जमीन पर उतर रहे हैं, यानी जैसे नीचे की तरफ उतराई की तरफ जाते हैं तो जरा से आप झुके हुए होते ना इस तरह, यानी अकड़ के नहीं चलते थे। जब आप तवज्जो फरमाते तो पूरे बदन के साथ फरमाते, यानी सिर्फ गर्दन फेर कर मुतवज्जे नहीं होते थे, जैसे अब आपने बुलाया तो मैं ऐसे देख लूं, ऐसे नहीं, पूरे जिस्म के साथ मुतवज्जे होते थे। निगाह अक्सर नीची रहती थी, हथेलियां पुर गोश्त और मुलायम थी, ये हथेलियां होती ना पाम, एड़ी में गोश्त कम था। रीश मुबारक, रीश कहते हैं दाढ़ी को, दाढ़ी मुबारक घनी और बाल स्याह थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव के तलवे कदरे गहरे थे, सर के बाल ज्यादा लंबे होते तो कान की लौ तक या शाने तक पहुंच जाते, वरना यानी शाने क्या शोल्डर, वरना निस्फ कान की लौ तक या शाने तक रहते। आपके सर और दाढ़ी मुबारक के बाल 20 से ज्यादा सफेद ना थे, यानी वफात तक 20 से ज्यादा बाल सफेद नहीं हुए थे, गिनती के बाल सफेद थे। ये जवामे सीरा इनकी किताब है, उसमें से हुलिया मुबारक इन्होंने लिया। इसी तरह नेक्स्ट पेज पे उम्मे माबद ने हुलिया मुबारक बयान किया, और उम्मे माबद कौन थी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर रहे थे तो उस वक़्त रास्ते में एक झोंपड़ी आई थी, और उस झोंपड़ी में थोड़ी देर के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम किया था, और उसमें एक बुढ़िया थी, उसका खामिंद घर नहीं था, उसने बकरी का दूध भी पिलाया था, लेकिन वो लंबा वाकया है उसके अंदर नहीं हम जाते, लेकिन उसने जो देखा था उसको कैसे बयान किया, वो सारे शेरों में है, ये तो उसका सिर्फ तर्जुमा ऐसे है, वो शेर में कैसे इतना ब्यूटीफुल बयान किया है, शायद आज भी नात कोई पढ़े तो ऐसी नहीं पढ़ सकता जिस तरह से उन्होंने बयान किया। लेकिन एनी हाउ हम पहले देखते हैं हज़रत हसन ने क्या फरमाया। जो हज़रत हसन थे आपको पता है शायर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, जब काफिर जो थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज्व किया करते थे, हज्व का मतलब क्या होता है कि यानी ऐसे ऐसी शेर व शायरी ऐसी बातें करते थे कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यानी गुस्ताखी करते थे, तो उस वक़्त हज़रत हसन उनको जवाब देते थे, तो उन्होंने जो शायरी की कैसे जवाब दिया उनको, वह अहसन मिनक लम तरा कत आईनी, यानी तेरे जैसा मेरी आँख ने कभी देखा नहीं, वह अजमल मिन कलम तजिद लम तजिदिन निसा, और तेरे जैसा जमाल, ऐसा जमाल वाला बच्चा किसी औरत ने पैदा नहीं किया। खुलिक त मुबर्रअ मिन कुल्ली आइबिन, आपको पैदा किया गया हर ऐब से पाक, के अन्ना का, अब ये सबसे खूबसूरत जो ये बात है ना, के अन्ना का कद खुलिक त कमा तशा, ऐसे जैसे कि आपने खुद अपने आप को चाहा जैसे हूँ, तो ऐसे लगता है कि जैसे अल्लाह ताला ने आपसे पूछा हो कि बताओ कि तुम्हें कैसा बनाऊं, तो जैसे आप बोलते गए वैसा अल्लाह ताला बनाता है, इतने खूबसूरत है। इसी तरह हज़रत जाबिर बिन समरा कहते हैं कि हम मस्जिद में बैठे हुए थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, ऊपर चौदहवीं रात का चाँद चमक रहा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुर्ख धारीदार चादर पहनी हुई थी, और मैं चौदहवीं रात के चांद को देख रहा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख रहा था, मुझे नबूवत के चांद की रोशनी चौदहवीं रात के चांद से ज़्यादा नज़र आ रही थी, उनकी मोहब्बत भी थी। अब देखते हैं आगे हम नसबनामा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो जो पहला है ना, हाँ ये आपने निकाला, बस ठीक है, ये फैमिली ट्री नंबर 1 अगर आप निकाल लें वेबसाइट से तो उसमें आपको काफ़ी चीज़ें ज़्यादा बल्कि समझ आ जाएंगी, उसी को हम लेकर चलेंगे और यहाँ से भी मैं आपको इंशाल्लाह बताऊँगी। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसब नामा पहले यहाँ से पढ़ लेते हैं। मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख़ानदान नशोनुमा, नशोनुमा क्या होती है यानी आपकी तरबियत जो है, और नबूवत से पहले के हालात। नसब नामा मुबारक, नसब नामा क्या होता है, जो फैमिली ट्री।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक नसब नामा ये है, मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मुनाफ बिन कुसई, कुसई अब समझ आई नाम कौन सा था, बिन किलाब बिन मुर्रह बिन काब बिन लुई बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नजर बिन किनाना बिन खुजैमा बिन मुद्रिका बिन इलियास बिन मुदर बिन निजार बिन माद और बिन अदनान। अदनान अभी आपको नाम मैंने बोला था ना, और इसी का यहाँ पे ये फैमिली ट्री बना हुआ है। आप ये देखें इसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम और उसके बाद डायरेक्ट अदनान के ऊपर बात आ गई है। हालांकि उसके बाद काफ़ी जनरेशन्स आईं, लेकिन यहाँ पे इन्होंने सारा स्किप करके यहाँ पे बताया है, इसलिए कि यहाँ तक अदनान तक तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शजरा नसब वो है जो सब उस पर एग्री करते हैं। उसके बाद जो है उसमें कुछ डिफरेंसेस हैं स्कॉलर्स में कि नहीं इनके बेटे थे उनके बेटे थे, तो कुछ डिफरेंसेस आ जाते हैं, लेकिन यहाँ तक सेम है। तो ये अदनान बिन माद बिन नदर, आप यहाँ पे एक चीज़ जो यहाँ पे है इस फैमिली ट्री में वो इंशाल्लाह ताला अभी मैं आपको बताती हूँ, लेकिन ये जो फैमिली ट्री है या ये जो नसबनामा यहाँ पे दिया गया है, आपको पता है कि अरब जो लोग थे ना वो अपने घोड़ों तक के नसबनामे याद रखते थे, ये घोड़ा किसका बच्चा, वो किसका, वो किसका किसका। तो इंसानों के तो जाहिर है वो उनके यहाँ बहुत इस चीज़ में पर्टिकुलर थे। ये है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसब और ये हमें याद होना चाहिए इंशाल्लाह। यहाँ तक बिन अदनान तक सिर्फ, जहाँ तक सारों के यहाँ मुत्तफिक है, अब मैं आप लोगों को कहलवाऊंगी ताकि आप मेरे पीछे बोलें, क्योंकि ये अल्फाज हो सकता है आप इसकी प्रोनाउंसिएशन कहीं भूल नहीं जाए। अगर आपको कहीं भी किसी को बिल्कुल नहीं याद कर सकता तो बिन कुसई बिन किलाब तक तो सभी याद कर लें, इतना सा तो कर ही सकते हैं, बाकी सबसे अच्छा वो होगा जो पूरा याद करेगा। जिससे मोहब्बत होती है उसके बारे में आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जानना चाहते हैं, ठीक है। मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मुनाफ। अब आपने देख लिया ना ये अब्द मुनाफ वो हैं, मैंने आपको बताया था ना कि उनके कुसई के दो बेटे थे अब्दुद्दार और अब्द मुनाफ, अभी आपको बताया, ठीक है। ये अब्द मुनाफ बिन कुसई, अब इसके ऊपर एराब लगाते जाएं ये ना कि घर जाके भूल जाए, और फिर बिन किलाब बिन मुर्रह बिन काब बिन लुई बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नदर बिन किनाना बिन खुजैमा बिन मुद्रिका बिन इलियास बिन मुदर बिन निदार बिन माद बिन अदनान। नहीं वो नहीं है, ये वो उनसे था बनी खुजा से, अमर बिन लुई। फिर ये अदनान से ऊपर ऊपर और चले जाएं तो फिर आएंगे इस्माइल अलैहिस्सलाम। हाँ ये पहले नहीं है। नहीं आप देखे ना यहाँ से वहां पे देखे अदनान लिखा हुआ ना, उनके बाद अदनान किसी की औलाद, फिर वो किसी की, फिर आगे करते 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 उनके ग्रैंड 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 पेरेंट्स में इस्माइल अलैहिस्सलाम है। तो यहां से ये पीछे बैकवर्ड आप जाएंगे ना। अगली स्लाइड दिखाएं, तो हमें यहां पे बिन अदनान तक याद जी। अगली स्लाइड देखें, यहां से सब ज्यादा इस चीज को, इसको, इसकी कमजोरियों को आप लोग जरा इग्नोर कर दीजिए, क्योंकि ये मैंने खुद बनाई है, तो इसलिए देखिए ये कुसई इनके टाइम कौन सा था, 400 टू 480। हम आज कौन से टाइम में बैठे हैं, 2014 में, नहीं ये इंग्लिश कैलेंडर है, ठीक है, क्योंकि अभी तो हिजरा कैलेंडर शुरू ही नहीं हुआ, ये तो कुसई साहब तो बहुत पहले की बात है। तो ये 400 टू 480 में है, इनके ये बेटे हैं अब्दुद्दार अब्दुमनाफ और अब्द उज्जा, और अब्द मनाफ के बेटे हाशिम 464 में आए, इनके बेटे अब्दुल मुत्तलिब। अब थोड़ी सी इस हिस्ट्री की तरफ भी हम जाते हैं,
हाशिम अच्छा आगे आ ही रहा है बल्कि, अच्छा हम आगे बुक से ही पढ़ते हैं फिर उसके बाद इंशाल्लाह ताला ये बीच में आ जाएगा। अदनान बिल इत्तेफाक इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, लेकिन दोनों के दरमियान कितनी पुश्तें और इनके नाम क्या क्या हैं इस बारे में बड़ा इख्तलाफ है कि मैंने जो आपको बताया कि अदनान से ऊपर कितनी जनरेशन्स हैं, इसमें डिफरेंसेस हैं उलमा के। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा का नाम आमिना था, क्या नाम था? आमिना। और उनके वालिद वहब बिन अब्द मनाफ बिन जोहरा बिन किलाब थे। अब देखें ये किलाब वही हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब नामे में भी किलाब आए ना, तो बीबी आमिना जो हैं उनके भी पीछे जनरेशन में जाके वहाँ पे एक ही, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद और वालिदा पीछे जाके किलाब से ही मिल जाते हैं। ठीक है, ये वही किलाब हैं जो वालिद की तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब नामे में आते हैं। कहा जाता है कि इनका असल नाम उरवा या हकीम था। अब ये यहाँ पे देखें जो पिछला आपको फैमिली ट्री दिखाया है उसमें आप ये बात याद रखिएगा कि उसमें अलग से लिखा हुआ है किलाब के बाद हकीम, हालांकि ये उन्हीं का नाम था, किलाब का नाम ही हकीम था। आप लोग प्रिंट आउट लेके अपनी नोटबुक्स में इसको या तो पंच कर लीजिएगा फैमिली ट्री को ताकि आपके सामने रहे। लेकिन उरवा या हकीम था उनका नाम, लेकिन उनका नाम फिर ये क्यों पड़ गया, किलाब क्यों पड़ गया? लेकिन वो कुत्तों के जरिए बकसरत शिकार खेला करते थे, कुत्तों से आज भी शिकार खेलते ना लोग, तो चूंकि इतना ज्यादा कुत्तों के जरिए शिकार खेलते थे इसलिए किलाब के नाम से मशहूर हो गए। अरबी में किलाब कुत्तों को कहते हैं, कल्ब की जमा है ना किलाब। कबीला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीला कुरैश से ताल्लुक रखते थे जो पूरे अरब में सबसे मुअज्जज कबीला था। कुरैश अब कहाँ से लफ्ज आया? अब ये इनमें तो कोई भी नाम कुरैश है ही नहीं है, तो अब कुरैश कहाँ से आया? असल में ये ऊपर आप हाईलाइट कर लें, फहर बिन मालिक बिन नजर बिन कनाना इनका लकब था, इनको कुरैश कहते थे। ये फैमिली ट्री वन निकालेंगे, ये जो नंबर वन था फैमिली ट्री उसमें आप देखें यहाँ पे ये फहर, ये है ना, ये है ना फहर, ये इन्होंने आगे पीछे थोड़ा सा किया हुआ, तो ये फहर से इनको कहते थे कुरैश, इनका लकब था कुरैश, तो इनसे इन लोगों का नाम कुरैश पड़ा। इनकी जो जनरेशन्स आगे आई, जितने ट्राइब्स बने उनकी औलाद में से थे फिर आगे ये सारे। अब जाहिर है यहाँ पे तो सबके बच्चे कर लें तो ये बहुत बड़ा फैमिली ट्री बन जाएगा, लेकिन चूंकि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिर्फ नसबनामा जानना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा मैं आपको ओवरलोड नहीं करना चाहती थी कि आपके पास इतनी इन्फॉर्मेशन हो जाए कि फिर कन्फ्यूज़ हो जाए, तो वो फहर जो है उनका नाम कुरैश था, बस आपने ये याद रखना। फहर बिन मालिक, या फिर ये भी कहा जाता है नज़र बिन कनाना, या ये नज़र जो है वो अल नदर लिखा वन, या फिर उनका था, इन दो में से किसी का था। नाम क्या था, लकब क्या था? कुरैश। इसीलिए इनकी आगे जितने बच्चे थे सब थे उनको क्या कहा गया, ये कुरैश, कबीला कुरैश है। तो कुरैश दरअसल फहर बिन मालिक या नज़र बिन कनाना का लकब था, बाद में उसकी औलाद इसी निस्बत से मशहूर हो गई। यूं तो इस कबीले को हर दौर में सियादत हासिल रही, हर दौर में बहुत रिस्पेक्टेबल था, बहुत ऊपर था टॉप पे, लेकिन कुसई को एक मुनफरिद मुकाम हासिल हुआ, बहुत यूनिक उनकी जो खिदमात थी, आपने देखा भी, मैंने आपको बताया कि कुसई ने क्या क्या काम किए। उसका नाम जईद था और वह बचपन में यतीम होकर वालदा के साथ मुल्क शाम के करीब उजरा में जा बसा था। ये मैंने अभी आपको बताया ना कि उनकी तरबियत कहाँ हुई थी, कुसई की, शाम में हुई थी, और वहीं पला बड़ा भी था, लेकिन जवान होकर मक्का आ गया और कुछ ही दिनों के बाद खाना काबा का मुतवल्ली बन गया। किस तरह बना, अभी मैंने आपको ये सारी हिस्ट्री बताई है। ये कबीला कुरैश का पहला शख्स था जो खाना काबा का मुतवल्ली हुआ, यानी इससे पहले आपको पता है ना कि इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद क्या होता रहा, ये सारा मैंने अभी आपको बताया, तो इनमें से तो कोई भी मुतवल्ली नहीं रहा। मुतवल्ली होने का मतलब ये था कि उसी के हाथ में खाना काबा की कुंजी होती थी। कुंजी किसको कहते हैं? चाबी, चाबी होती थी। वो जिसके लिए और जब चाहता था काबा का दरवाज़ा खोलता था।
अलावा अजीं कुरैश मक्का से बाहर आबाद थे, उसने उन्हें अंदर लाकर आबाद किया। तो किसने ये उनको कुरैश को मक्का में लाके आबाद किया था? हुसैन बिन किलाब। नीज उसी ने हाजियों के लिए मेजबानी का तरीका भी इजाद किया। वो हज के दिनों में बड़े पैमाने पर खाना तैयार कराता और चमड़े के बड़े बड़े हौजों में, यानी बड़े बड़े हौज जैसे टब होते हैं बड़े बड़े, उसमें खजूर शहद या किशमिश से मीठा शरबत बनवाता और हाजियों को पेश करता। उसने काबा के शिमाल में यानी नॉर्थ साइड में दारुन नदवा के नाम से एक घर भी बनाया था। पता है ना आपको, जब आप सीरत पढ़ते हैं तो वो फिर आप पढ़ते हैं ना कि वो कुरैश सारे जो काफिर थे दारुन नदवा में बैठ के मीटिंग्स करते थे और सब करते थे, तो वो इसने बनाया था दारुन नदवा जी, जो कुरैश की इज्तमाई सरगर्मियों का मरकज था, यानी सेंटर था सब जो एक्टिविटीज होती थी उनका। और इसमें क्या क्या होता था, यहाँ पे यही उनकी पार्लियामेंट भी थी और इसी में वो शादी वगैरह की रस्में भी अंजाम देते थे, जैसे कम्युनिटी सेंटर भी हो गया और जो भी अहम काम होते थे उनको भी वहीं डिस्कस करते थे। कुरैश का झंडा और कमान भी कुसई ही के हाथ में थी, यानी जो झंडा देता था ना कुरैश का था, ये भी एक उस वक़्त की एजाज होता था कि किसके पास झंडा है, तो वो भी कुसई के पास था। चुनाचे लड़ाई का झंडा इसके सिवा कोई नहीं बांध सकता था, क्योंकि उस वक्त जंग में जब जाते तो झंडा लेकर जाते थे, वही उनका एक निशानी होती थी कि अगर झंडा गिर गया तो वो फौज हार गई। वो बड़ा करीम, करीम का मतलब क्या, रिस्पेक्टेबल था और अकलमंद था। कुरैश इसकी बात बेचूरों चरा तस्लीम करते थे, यानी उसकी बात जो वो कह देता था उसकी बात टालते नहीं थे। यहाँ तक फिर हम इंशाल्लाह तआला ना, तो आप सब मिलके इस वक्त सबसे पहले दरूद शरीफ पढ़ें। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك